परवीन ने एक क्वेश्चन पूछा हुआ है डीआरडीओ से रिलेटेड। डीआरडीओ एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट और स्टोर असिस्टेंट का जो टाइपिंग हुआ है उसका रिजल्ट कब तक आएगा। तो यहाँ पर एक चीज़ मैं प्रवीण को बताना चाहूँगा या जितने भी स्टूडेंट है कि रिजल्ट जब तक आपका स्टेनो का स्किल टेस्ट नहीं हो जाता है तब तक तो रिजल्ट आने की संभावना ना के बराबर है। जैसे ही स्टेनो का स्किल टेस्ट होगा तो एक्सपेक्ट कर सकते हो उसके लगभग 20 से 25 दिन बाद या 1 महीने बाद आपका जो रिजल्ट आ सकता है। और स्टेनो का स्किल टेस्ट एक्सपेक्टेड है आपका सितंबर में आपका हो सकता है। और रही बात आपका रिजल्ट की, तो आपका हो सकता है अक्टूबर तक आपका जो रिजल्ट है वो आपका आ सकता है। ओके।